अब मुट्ठी बंद करो। इससे ज़्यादा नहीं होती? नहीं, इससे ज़्यादा नहीं। कब से है? ये 2 महीने से ज़्यादा हो गया। 2 महीने से। नीचे करने से झंझनाहट रहती है। नीचे करने से झंझनाहट रहती है ना सर। हाँ। थोड़ा सा हाथ ऊपर करेंगे तो ऐसा लगता है जैसे ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रहा, ऐसा लगता है। होश में हो आप? हाँ। नीचे लटकाने पर जो झंझनाहट हो रही थी, हो रही है क्या? बहुत कम हो गई है सर। बहुत कम हो गई। आपको मुट्ठी बांधो। मुट्ठी पहले इतनी थी, हाँ। लेकिन अभी मैं इतनी बंद कर पा रहा हूँ।